Queen Arania. And we're gonna say keep short here. हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ सुप्रिया और आप देख रहे हैं इट्स सुप्रियाज लाइफ। गुड मॉर्निंग। तो आज मैं सुबह सुबह व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि हमें आज इनवाइट किया गया है आराध्या के स्कूल में, क्योंकि आराध्या को आज क्वीन बनाने वाले हैं। तो उनके क्लासरूम में कुछ है जो मतलब कुछ पॉइंट्स होने के बाद वो लोग एवरी स्टूडेंट को चांस मिलेगा, तो आज आराध्या का चांस है तो वो उसे क्वीन बनाने वाले हैं। और एज अ सरप्राइज उन्होंने पेरेंट्स को इनवाइट किया है, तो आराध्या को नहीं पता कि हम लोग आज स्कूल में जाने वाले हैं। तो हम लोग अभी जा रहे हैं स्कूल। तो ये रही मेरी चाय, मेरी मतलब मेरे और मेरे हस्बैंड की, और ये रहा ब्रेकफास्ट, पोहा बनाया आज मैंने। तो ब्रेकफास्ट करके हम निकलने वाले हैं आराध्या के स्कूल। तो चलो आप लोगों को भी ले चलती हूँ आराध्या के क्लासरूम में आज। So boys and girls, if you haven't guessed, we have a queen today, and our queen is Aradia. So boys, we're going to stand first and do our Pledge of Allegiance. Where's the flag? I'm right here. You can hold it. All right, boys, now please stand. Wait, they have to wear a new shirt. Go put that in your cubby. Allegiance to the flag of the United States of America. So she has, I have a dream, but she was very specific. She wants to be a gynecologist. Oh. So not just a doctor. She knew, she told me, I want to be a gynecologist. So I spelled it for her, and she says she wants to work with babies. But she's a talker around the school. The teachers are like, wow, they're very impressed by this. तो आराध्या के स्कूल में व्हाइट कलर का टी शर्ट मंगवाया गया था और उन्हें उसे पेंट करना था आई हैव अ ड्रीम करके। तो पीछे लिखना था कि ड्रीम क्या है, और आराध्या का ड्रीम था आई वांट टू बिकम अ गायनेकोलॉजिस्ट। तो टीचर वही बता रही थी कि शी वांट्स टू बिकम अ गायनेकोलॉजिस्ट। एंड ये जब बातें सारे टीचर्स ने देखी स्कूल के, तो वो लोग थे कि वाओ, शी वांट्स टू बिकम अ गायनेकोलॉजिस्ट एंड शी इज सो श्योर अबाउट इट। तो यही वहाँ टीचर दिखा रही है कि कितने अच्छे से उसने ड्रॉ किया है, कितने अच्छे से लिखा है, डिटेल कितने अच्छे से किया है टी शर्ट पे, और सब लोग बहुत इम्प्रेस थे उसके इस ड्रीम से। और यहाँ पे वो टीचर दिखा रही कि आराध्या ने कुछ बुक्स लिखे हैं, उन्हें एनिमल्स के बारे में बुक लिखना था, और उसने खुद से एक एनिमल पिक किया और उस एनिमल के बारे में पूरा अपने वर्ड्स में एक बुक लिखा हुआ है। खुद उसकी उसके वर्ड्स है, उसके आइडियाज़ है, उसके पूरा इमेजिनेशन एंड क्रिएशन पूरा आराध्या का है। यहाँ पे वो अभी पढ़ के दिखा रही है बुक। यहाँ आराध्या का थोड़ा आवाज़ बैठा हुआ है, उसका गला थोड़ा सा खराब था तो आवाज़ उतना क्लियर नहीं है, बट उसने जो भी लिखा वो बहुत अच्छे से पढ़ के दिखाया। Cat toys, the laser game. Cats play with yarn. It is fun to learn about cats. Cats are cute. Cats are fun. And really good. She wrote her own book all about cats. Was it? Did she do a good job? Yeah. She did a great job. So this gets come home today with you. Yeah. And Aradia picked, just to give you a little sneak peek, the trap. Okay. So, would you like to just beautiful. Cut like two sentences about the trap? Trouts are fish, freshwater fish. They use gills to breathe. The trout's scales can be many different colors and patterns. So you can just see, look how neat and beautiful her handwriting is. Look at the spacing, her punctuation. Look at her illustration. She does such a wonderful job. She's such a hard worker. She's better than to do. And you read the biggest Christmas tree ever. The best part was two boys got the biggest tree ever. So she liked that they got the biggest tree ever. That was a lot, wasn't it, boys and girls? Yeah. So she was coming in really strong. Aradia, we love having you in this class. I couldn't ask for a better student. And you are so deserving of being our queen today. Now crown Queen Aradia. And we're going to say hip hip hooray. Ready? One, two, three. Hip hip hooray! I'm gonna put your robe on too, and then you can take some pictures. Yes. Aren't they pretty itchy? I'm working on it. Here, sweetie, I'm gonna help you get down and put this on. I'm just short here. Now, if it gets itchy, I'm gonna put my phone. You're welcome.
Jenna, it was a surprise for you. तुझे टीचर ने आम्हाला बोलवलं होतं माहिती टीचर आराध्या ना क्वीन असणार आहे म्हणून आम्हाला बोलवलं होतं हा टू मेक यू फील स्पेशल यू आर अ क्वीन टुडे आता काय म्हणली टीचर बाहेर सोडायला येते की कसं बाहेर नाही स्कूल दाखवायचं स्कूल दाखवू शकते आम्हाला असं कूल बघ तुझी केप नाईस आर्ट रूम ओके आवाज किती बसलाय बघ ना तुझा बाहेर गार्डन आहे का हो नाही बाय शना बरं असंच पाहिजे बाय म्हणसन हॅव अ नाईस डे एन्जॉय बाय हो गया आराध्या को स्पेशल फील करवाना था टीचर को तो इसलिए पेरेंट्स को बुलाया गया था सुबह सुबह 7:30 बजे बुलाया था उन्होंने तो हो गया अब हम जा रहे हैं घर आराध्या के स्कूल से घर आते ही आर्यश को खाना खिलाया और फिर वो सो गया उसके सोते ही फिर मैंने बनाया हमारा खाना खाने में बना रही थी मैं पनीर के पराठे आराध्या को बहुत पसंद है पनीर के पराठे तो आज उसके लिए स्पेशल पनीर के पराठे हमारे लिए भी सेम खाना था पनीर के पराठे ये बन गए सबके पराठे रेडी पराठों के साथ मैंने ये ब्रोकोली एयर फ्राई कर ली थी मुझे सैलड खाना बहुत पसंद है कैरेट एंड रेडिश एंड देन पराठे हमने खाए दही के साथ और अचार के साथ हाय क्वीन हाउ आर यू बाप रे कितनी गर्म आती है ना तुला खूब गर्म है नहीं बाहर इट्स सो सनी कैन यू टेल मी कि ते काय दिले तुला स्कूल मधून हाँ सांग हे कोण आहे स्कूल मधून मिळाला You got this, Flames. His name is Flame. Okay. So he's a special dragon. When we like started our queen and king ceremony, Miss Davidson told us like he's a dragon. What should we name him? And then everyone shouting nice names. And then Miss Davidson thought Flames would be a good name. Okay. तो आराध्या ने बताया कि ये ऐसा एक सॉफ्टवेयर मिला है क्योंकि आज वो क्वीन थी तो जो भी क्वीन या किंग होता है उन्हें ये ऐसा सॉफ्टवेयर घर ले जाने के लिए मिलता है स्कूल से सो वी कुड कीप इट ऑन द वीकेंड एंड ब्रिंग इट बैक ऑन मंडे ओके तो वीकेंड तक ये अपने साथ रख सकते हैं और ये जो भी करेंगे जैसे खाना खाएंगे या खेलेंगे या सोएंगे तो ये साथ में रहेगा और इसके साथ हम लोग फोटो खींच के उसे प्रिंट आउट करके ऐसे जर्नल में लगा सकते हैं तो ये है उसका जर्नल उपसी तो इसका नाम है फ्लेम्स और ये ऐसा जर्नल है मतलब जो भी वो लोग करने वाले हैं ना इसके साथ उसके साथ ऐसा ये लिखेंगे और फोटो चिपका सकते हैं या फिर हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं ये देखो ऐसा ये हाँ रियल पिक्चर्स डाल सकते हैं या फिर ऐसे कुछ ड्रॉ कर सकते हैं तो आराध्या को रियल पिक्चर्स डालने हैं एंड ये ऐसे लिख सकते हैं कि आयरन फ्लेम्स प्लेट बॉल ये सब ऐसे तो आराध्या यहाँ पे लिखेगी इसके बारे में अब आराध्या ने इस बुक में क्या क्या लिखा ओवर द वीकेंड 2-3 दिन में विद पिक्चर्स मैं लास्ट में शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में तो अब हो गई थी शाम तो बाहर जाके गार्डन में और फिर प्लांट्स को वगैरह पानी वगैरह दिया क्योंकि अब वेदर अच्छा हो गया है तो बाहर हम लोग आते हैं प्लांट्स को पानी देते हैं यहाँ बच्चे खेल लेते हैं फिर शाम की चाय भी रेडी हो रही है और ये देखो आर्यश आजकल ना सब मेस करने लग गया है सारे डोर्स ओपन करता है अंदर का सामान निकालता है और फेंक देता है सब कुछ बाहर अब ये है हमारा फ्रंट यार्ड तो फ्रंट यार्ड में बैठ के मस्त चाय पी वेदर अच्छा हो गया है तो अच्छा लगता है बाहर निकल के बैठने में हमेशा ठंडी रहती है तो बाहर ज़्यादा निकलने को नहीं मिलता फिर समर है तो बच्चों को थोड़ा पानी वानी में खेलने के लिए भी अलाउ कर देते हैं हम लोग क्योंकि वही ठंडी रहती है तो बाहर आके ज़्यादा कुछ खेल नहीं पाते तो समर में बस एंजॉय कर ले जो चाहे वो कर ले ना दो बाबा
ओके तो ये देखो आराध्या ने ये फ्लेम्स वाला जो बुक है उसमें फोटोज के साथ नीचे लिखा भी है कि उसने ये 3 दिन तक उसने क्या क्या किया. तो उसने लिखा आई एट लंच विद फ्लेम्स एंड फेड हिम टू. तो यहाँ पे फोटो भी है जिस लंच का फोटो है. होमवर्क किया था. आई डिड होमवर्क विद हिम मैथ एंड इंग्लिश. हाँ ये उसने खुद अपने मतलब खुद से सोचा है, खुद ने लिखा है. मैंने बिल्कुल भी उसको हेल्प नहीं किया, सिर्फ फोटोज हमने क्लिक किए एंड प्रिंट आउट करके दिए है, बाकी वो खुद ने लिखा है उसने. I played on the swing him and with him and made him swing too. Hmm. I played on the slide with him and he had so much fun. Photo देखो, ये swing का है, ये slide का है. Next. I threw him up in the air and catched him. Okay, ये तो threw वाला ये जो है ये हमने फोटो नहीं लिया था तो उसने खुद draw किया है कि वो flames था. वो flames कौन था? ये फ्लेम्स एंड ये आराध्या है. एंड ग्रास. ओके. आई स्लेप्ट ऑन माय बेड विद हिम नाइस एंड कोजी. ये सोते हुए भी मैंने ले लिया था फोटो इसका. आई वेंट टू अनिका'स हाउस विद फ्लेम्स. तो अनिका इसकी फ्रेंड है जो हमारी नेबर है, तो उसका भी उसने निकाला है, खुद से ड्राइंग निकाली है. आई एट ए पॉपसिकल विद हिम एंड ही एट इट टू. पॉपसिकल. I did yoga with him and he did yoga too. तो ये योगा कर रही थी अपने फ्लेम्स के साथ. फ्लेम्स मतलब वो टॉय है. I went to best friends with flames. He had lots of fun. ये फ्लेम्स मतलब वो टॉय को लेके अपने क्लास भी गई थी, तो वो क्लास के सामने उसने फोटो निकाला है. डाला क्या? हाँ. Good job. Good job, Radhya.